तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है तुषार और आप सभी का स्वागत है एडवांस वॉइस के एक और नए एपिसोड में। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम एक गेमिंग पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं जो कि सिर्फ 10,000 रुपीज़ के बजट में होने वाला है। मेरी पिछली वीडियो पे जो गाइस मैंने 15,000 के बजट में बनाई थी, अगर वो आपने नहीं देखी तो जाके देख लो, आई कार्ड में आपको लिंक मिल जाएगी। उसमें जो गाइस मैंने वीडियो बनाई थी, जो काफ़ी लोग कह रहे थे कि भाई थोड़ा कम बजट की वीडियो बनाओ, हम पे इतना बजट नहीं है 15,000 के लगभग। तो गाइस मैं ये वीडियो आपके लिए ले आया हूँ 10,000 रुपीज़ में i5 प्रोसेसर के साथ एक तगड़ा गेमिंग पीसी जो कि आप 720p पे 60 FPS प्लस आपको आराम से निकाल के दे देगा। तो बिना टाइम लगाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वी विल बी राइट बैक। गाइस यहाँ पर बात कर लेते हैं अपने प्रोसेसर की। तो गाइस यहाँ पर हम प्रोसेसर यूज़ करने वाले हैं i5 सेकेंड जनरेशन का प्रोसेसर जो कि i5 2400। तो गाइस काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। 3.1 गीगाहर्ट्ज़ की इसकी बेस फ्रीक्वेंसी है, 3.8 गीगाहर्ट्ज़ से 4.1 गीगाहर्ट्ज़ तक की इसकी बूस्ट फ्रीक्वेंसी है। अगर आप ओवरक्लॉक करते हो तो काफ़ी अच्छी आपको फ्रीक्वेंसी ऑफर कर देगा। और 6 MB का कैश है गाइस, मैं मानता हूँ कि 6 MB आज की गेम्स के हिसाब से थोड़ा कम है, लेकिन गाइस हाँ, GTA 5 जैसे गेम, पुराने गेम जो कि 2015 के हैं, वो गेम आपको आराम से खिला देगा। और मॉडर्न ट्रिपल टाइटल्स भी आपको ठीक ठाक खिला ही देगा। सबसे पहले गाइस बात की थी इसके प्राइस की। तो गाइस अगर आप यूज्ड मार्केट में जाते हो तो गाइस ये आपको आराम से 800 से लेकर 1000 रुपये के बीच में मिल जाएगा। और किसी पे भी गाइस आप शॉप पे जा सकते हो, किसी को डील में ले सकते हो, OLX वगैरह से आराम से आपको मिल जाएगा। या फिर अगर आपको इतना झंझट नहीं लेना तो आप मेरे फेसबुक पेज को ज्वाइन कर सकते हो। आप वहाँ पर आपको जो कुछ भी लेना होगा आप पोस्ट करना, सीधे मैं आपको प्रोवाइड करवा दूँगा। तो गाइस मैं आपको बता दूँ, ये जो CPU है वो काफ़ी हीट जनरेट प्रोड्यूस करता है, हीट काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस करता है। तो आप इसका जो स्टॉक कूलर है आप उस पर बिल्कुल मत जाना। एक डिसेंट सा बढ़िया सा एक कूलर यूज़ कर लेना। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूँगा। 1000 रुपये में, 600 रुपये में आपको आराम से मिल जाएगा। आपका PC जलने से बच जाएगा। तो एक बार आप इसको ज़रूर इन्वेस्ट कर लेना। तो वैसे बात कर लेते हैं अपने सेकंड नंबर के कंपोनेंट की, जो कि है अपना ग्राफिक कार्ड। क्योंकि गाइस ग्राफिक कार्ड के बिना तो आप इसमें ना के बराबर ही खेल सकते हो, क्योंकि पहले जो पुराने iGPUs हुआ करते थे तो गाइस वो इतने कैपेबल नहीं है आज की गेमिंग के हिसाब से। तो गाइस बात कर लेते हैं ग्राफिक कार्ड की। तो जो कि गाइस हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं 1050 Ti। तो गाइस 1050 Ti आज के लिहाज से मैं मानता हूँ काफ़ी अच्छा ग्राफिक कार्ड है, जो कि गाइस आपको यूज्ड मार्केट में 4000 से लेकर 5000 के बीच में आराम से मिल जाता है। अगर आपको नहीं मिलता है तो मेरे को मेरे फेसबुक पेज में बता देना, पोस्ट एक शेयर कर देना। मेरे फेसबुक पेज पे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, मैं वहाँ से आपको प्रोवाइड करवा दूँगा बड़े ही आराम से। तो गाइस बात कर लेते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की। तो गाइस ये जो ग्राफिक कार्ड है 75 वॉट की DLP के साथ आता है। 4GB GDDR5 आपको इसमें मेमोरी मिलती है, जो कि 4GB मेरे हिसाब से आज के लिहाज से काफ़ी ठीक है। तो गाइस ये भी आपको बड़े आराम से मिल जाएगा 4000 से 5000 के बीच में। अगर आपको नहीं मिलता है तो मैं बता रहा हूँ आप मेरे को गाइस एक बार मेरे फेसबुक पेज को जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा वहाँ से। अब तो बात हुई हमारे प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ड की। अब हमारा प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ड जहाँ पे रेस्ट करेगा, आराम से बैठेगा अपने सिंहासन पे, उस सिंहासन का नाम है मदरबोर्ड। तो गाइस जो कि मदरबोर्ड हम यूज़ करने वाले हैं इसमें इंटेल की तरफ से, मतलब इंटेल का चिपसेट होगा इसमें H61 मदरबोर्ड, जो कि आप कोई सा भी आपको जो मिल जाए, आपको 1000, 1200, 1500 रुपये में आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हो। कोई उसमें वो नहीं है जो कि मतलब इंटेल की जो पुराने H61 मदरबोर्ड है उसमें सब ऐसे ही होते हैं, कोई ऐसी ज़्यादा खासियत आपको कोई प्रोवाइड नहीं करता है। तो गाइस यहाँ पर मैंने इस बिल्ड में जो यूज़ किया है वो ASRock की तरफ से आता है H61 मदरबोर्ड। ये गाइस मेरे को मात्र 800 रुपये का पड़ा था मेरी फेसबुक पेज से। तो गाइस मैं बता रहा हूँ आपको, जरूर जाके मेरा फेसबुक पेज ज्वाइन कर लीजिए, मैं मात्र से आपको आराम से काफ़ी अच्छी डील दिलवा सकता हूँ। तो गाइस अब ये जो प्रोसेसर है आपके थर्ड और सेकंड जेन के जो इंटेल के CPU हुआ करते थे उनको आराम से सपोर्ट करता है। इसमें बिना किसी झंझट के डायरेक्ट आप चला सकते हो। और गाइस ये फोर्थ जेन भी सपोर्ट कर लेगा, लेकिन i5 यहाँ पे यूज़ मत करना। अगर आपका i3 है तो यूज़ कर सकते हो सिर्फ एक बायोस की अपडेट से। तो गाइस यहाँ पर जो ये मदरबोर्ड है DDR3 की रैम सपोर्ट करता है। तो गाइस ये जो मदरबोर्ड है मैक्सिमम 1600 की रैम जो यहाँ पर सपोर्ट करता है। तो इसी को देखते हुए हमने यहाँ पर यूज़ करी है हाइपरनिक्स की 8GB की 44GB की डुअल चैनल मेमोरी, मतलब 8 44GB के 2 स्टिक हो गई, 8GB मेमोरी, 16
100 मेगाहर्ट्ज़ की जो कि ओवरक्लॉक हो सकती है, लेकिन ये मैं मानता हूँ आप इस मदरबोर्ड में नहीं करो तो अच्छा है, क्योंकि इसके VRM सेक्शन इतने अच्छे नहीं है और आपको गाइस ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी इसको ओवरक्लॉक करने की। तो गाइस रैम अपनी हो गई, मदरबोर्ड हो गया, ग्राफिक कार्ड हो गया, प्रोसेसर हो गया, आप गाइस बस बचा अपना PSU। तो गाइस हम यहाँ पर PSU यूज़ करने वाले हैं, सर्कल की तरफ से यूज़ करने वाले हैं, काफ़ी बेसिक सा आपको PSU मिल जाता है 800 रुपीज़ का। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके चेक कर लेना, आपको आराम से मिल जाएगा 800 रुपीज़ में 400 वॉट का PSU यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा PSU यहाँ पर सर्कल प्रोवाइड करता है और बेसिक सा PSU है गाइस, कोई ऐसी मतलब बड़ा मॉड्यूलर वगैरह तो है नहीं और ना ही आपको ब्लेडेड केबल मिलती है और 800 रुपये में आप इससे ज़्यादा उम्मीद कर भी नहीं सकते, क्योंकि वो लैग जरूर कर देना अगर आपने अभी तक नहीं की हो तो गाइस अब बात कर लेते हैं अपने स्टोरेज की, जिसमें आप अपने गेम्स वगैरह इंस्टॉल करोगे। तो गाइस अगर आपका बजट थोड़ा और ज़्यादा है तो आप यूज्ड मार्केट में से ही 1000-1200 रुपये की एक SSD ले सकते हो। 1200 रुपये में मिल जाएगी आपको 220 GB की आपको आराम से मिल जाएगी। और नहीं तो गाइस आप यहीं भी ले सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, 120 GB की, 256 GB की, जितना आपका बजट हो उस हिसाब से आप देख सकते हो। नहीं भी मिल जाएगी आपको आराम से 1200 की नहीं है, 2000 से लेकर 3000 रुपये तक में आपको आराम से एक अच्छी खासी SSD मिल जाएगी। और गाइस अगर आपका बजट नहीं है तो कोई बात नहीं, आप एक हार्ड डिस्क ले सकते हो। अगर आप पुरानी लेना चाहोगे 500 GB गाइस आपको आराम से 600-700 रुपये की मिल जाएगी और नई 1200 रुपये में मिल जाएगी आपको अमेज़न पे। लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके चेक कर सकते हो और ले भी सकते हो। तो गाइस अब बात कर लेते हैं अपने कैबिनेट की। तो गाइस तो मतलब 500-600 रुपये का कोई सा बेसिक सा अपना कैबिनेट यूज़ कर सकते हो। जैसे मैं मानता हूँ आपको लुक सिस्टम नहीं देखनी चाहिए अगर आपका बजट टाइट है और आपको परफॉर्मेंस पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। आप जो पैसे कैबिनेट की लुक्स में लगाओगे वो पैसे आप अपनी परफॉर्मेंस में लगा सकते हो। तो गाइस अब ये जो ओवरऑल प्राइस है इसकी मिला के गाइस आपको तकरीबन पड़ती है 11,000 से लेकर 12,000 के अंदर में, अगर आप थोड़े बहुत नए प्रोडक्ट इसमें यूज़ करते हो। और गाइस अगर आप इसमें पूरे यूज्ड प्रोडक्ट यूज़ करते हो तो गाइस ये आपको 10,000 के अंदर में ही कंप्लीट हो जाएगा पीसी बन के। अब वो डिपेंड करता है आपका कितनी बार्गेनिंग स्किल अच्छी है, आप बार्गेन करके कितना कम करवा सकते हो। तो गाइस ज़रूर अपना काम करवाना, बार्गेन बहुत ही ज़रूरी होता है। तो गाइस एक बार कमेंट्स में जरूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना लाल कलर का बटन दबा के, और इस बेल आइकन को भी दबा देना, जिससे मैं फ्यूचर में कोई भी नई वीडियो डालूँ तो आपके पास इंस्टेंट नोटिफिकेशन आ सके। तो टिल देन बाय।